गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, एज यू नो दैट वी आर डिस्कसिंग अबाउट द मोशन इन ए प्लेन। दिस वन इज द सेकेंड पार्ट ऑफ द थर्ड सेकेंड यूनिट। एंड इन लास्ट लेक्चर वी आर डिस्कसिंग अबाउट द स्केलर वेक्टर क्वांटिटी डिफरेंस बिटवीन देम। एंड आई ऑल्सो give the some homework, write the difference between scalar and vector. Some students send me the homework, and after that we are discuss for the vector, what is vector quantity, and position vector, displacement vector, different type of the vector such as the equal vector, negative vector, zero vector, orthogonal vector, coplanar, co-initial. We have discussed the different definitions, and in one definition is the unit vector. We also discussing about the unit vector, and we also discuss about the vector of additions, multiplications, subtractions in last lecture, how we can do this multiplication and the additions. And after that we are discuss about the additions of the vector, and in same way I discussed in last lecture, the vector additions can be formed in three law. The first law is that triangle of additions, and after that we are discuss about the parallelogram, and third one is the polygon law of vector additions. They have the three law for the vector additions, and the first law, triangle law of vector additions for adding the two vectors. As this is the statement of the triangle law of vector additions, as you know that in triangle law of vector additions we can add the two vectors only. And firstly we discuss about the definition of this law. What is the definition? If two vectors can be represented both in magnitude as well as the directions. As you can see, I draw this diagram, and this one is the vector A and this one is the vector B. We consider the two vectors, vector A and vector B, both are the magnitude as well as the directions. By the two sides of the triangle in a same order, then if we are combine both one in triangle form, then the third side of this triangle represent the resultant of this combination of these vectors as in a magnitude as well as the directions. Then firstly we consider the two vectors, vector A and vector B. Then we consider in a triangle form, vector, this one is the vector A and this one is the vector B. What is the third side of this triangle? This is the third side of the triangle. Then this third side represent the resultant of the combinations of the two vectors, vector A and vector B. दोनों का representation क्या करेगा? Vector A और vector B. तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, you can write here O, ये क्या हुआ, Q हो गया, you can write P, then O, Q, vector equal to OP, O से लेके, as you can see this diagram, O, Q, P, this is the resultant vector, then we can write here OP, here is OP, is the equal to OQ plus PQ. What is the value of OQ? This will be equal to AR equal to vector A plus vector B. This is the resultant of the vector A and vector B. Now this one is also definition. If the two vectors can be represented both in magnitude and direction by the two sides of the triangle taken in the same order, ये दो sides हैं triangle की, A और B, ये vector A represent कर रहा है, ये vector B, then the resultant is represented completely both in magnitude and the direction by the third side of the triangle, and this one is the opposite side of the
opposite side, and this is the resultant vector r, r equal to a plus b. तो ये तो हुआ द डेफिनेशन ऑफ द ट्रेंगल ऑफ वेक्टर एडिशंस. आफ्टर दैट ट्रेंगल ऑफ वेक्टर एडिशन में हम दो वेक्टर की ही एडिशन कर सकते हैं. उसके बाद आता है सेकंड. सेकंड हमारे पास है पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर एडिशंस. और पैरेललोग्राम ऑफ वेक्टर एडिशंस ये इसकी डेफिनेशन है पैरेललोग्राम वेक्टर एडिशंस की. इन पैरेललोग्राम वी आल्सो कंसीडर द टू वेक्टर्स. इसमें भी हमने दो वेक्टर कंसीडर करने हैं. ये हो गया वेक्टर ए और ये हो गया वेक्टर बी. अब इफ टू वेक्टर्स कैन बी रिप्रेजेंटेड बोथ इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बाय द टू एडजेसेंट साइड्स ऑफ ए पैरेललोग्राम ड्रॉ फ्रॉम ए कॉमन पॉइंट. अब हमने पैरेललोग्राम ड्रॉ करना है. ये इट कैन दिस लाइन इज रिप्रेजेंटेड वेक्टर ए. ये क्या हो गया वेक्टर बी. देन एडजेसेंट साइड ये होगी है और ये होगी. दिस वन इज आल्सो इक्वल टू. ये भी क्या होगा एडजेसेंट है मींस दोनों सेम होंगी. और पैरेललोग्राम में आपने दो ही वेक्टर की एडिशन कर सकते हैं बट इसमें दोनों वेक्टर एडजेसेंट होने चाहिए वेक्टर ए वेक्टर बी. अब ये वेक्टर ए है ये वेक्टर बी है दोनों कंसीडर कर लिए पैरेललोग्राम की लॉ की फॉर्म में कंसीडर करिए. पहले में क्या था दो वेक्टर कंसीडर किए थे दोनों की एडिशन थर्ड साइड्स के इक्वल थी. यू कैन सी थर्ड साइड्स ऑफ द ट्रेंगल लॉ. बट इसमें जो रिजल्टेंट होएगा वो डायगोनल के इक्वल होएगा. ये क्या हुआ इसका डायगोनल. एज यू कैन सी दिस डायग्राम दिस इज द डायगोनल एंड दिस डायगोनल इज रिप्रेजेंटेड द रिजल्टेंट ऑफ वेक्टर ए एंड वेक्टर बी. दोनों का सम किससे रिप्रेजेंट करेंगे रिजल्टेंट से. ये इसकी डेफिनेशन है. देखो इफ टू वेक्टर्स कैन बी रिप्रेजेंटेड इन बोथ मैग्नीट्यूड एंड एडजेसेंट साइड एडजेसेंट ए बी ए बी बी ए कॉमन पॉइंट इज कम्प्लीटली रिप्रेजेंटेड बोथ इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन द डायगोनल. ये दिस इज द इम्पोर्टेंट डायगोनल ऑफ द पैरेललोग्राम पासिंग थ्रू दैट पॉइंट एंड दिस डायगोनल इज रिप्रेजेंटेड द रिजल्टेंट ऑफ द वेक्टर्स. ये दूसरी वेक्टर एडिशन हुई. उसके बाद हम डिस्कस करेंगे थर्ड वेक्टर एडिशंस. थर्ड वेक्टर एडिशंस का नाम है पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन फॉर द एडिंग मोर देन टू वेक्टर्स. अगर हमने दो या दो से अधिक वेक्टर को ऐड करना है देन वी आर कम फॉर द पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशंस. ये पॉलीगन लॉ ऑफ वेक्टर एडिशंस होती है. इसमें क्या है पहले दो हमने जो डिस्कस किए हैं पैरेललोग्राम लॉ और ट्रेंगल लॉ दोनों में दो वेक्टर को ऐड किया है. और पहले जो फर्स्ट लॉ है ट्रेंगल लॉ में ये था दो वेक्टर कंसिडर किए थे जो उनका रिजल्टेंट होता था वो थर्ड साइड ऑफ ट्रेंगल के ऊपर था. दूसरे लॉ में क्या डेफिनेशन है हम दो वेक्टर कंसिडर करेंगे बट द रिजल्टेंट इज इक्वल टू द डायगोनल ऑफ दिस पैरेललोग्राम लॉ उसके इक्वल होएगा. थर्ड में पहला चीज तो एक डिफरेंस ये है इन थर्ड लॉ ऑफ वेक्टर एडिशंस वी हैव कंसीडर द वेक्टर एडिशन मोर देन टू. आप दो से अधिक वेक्टर की एडिशंस कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल वी कंसीडर द वेक्टर ए. ये हमने वेक्टर ए कंसीडर कर लिए. दिस इज द वेक्टर बी. ये बी कंसीडर कर लिए. दिस इज द वेक्टर सी. ये सी कंसीडर कर लिए एंड दिस वन इज द वेक्टर डी. You can see this diagram. We have considered the 1, 2, 3, 4. हमने यहाँ पर कितने वेक्टर की एडिशन करनी है. हमने यहाँ पर चार वेक्टर की एडिशंस करनी है. तो व्हाट इज द डेफिनेशन. डेफिनेशन में क्या होगी हम चारों वेक्टर को एडिशंस करेंगे बट जब एडिशन करेंगे जो लास्ट साइड होएगी जो लास्ट साइड इस वेक्टर के साथ अटैच होएगी जो क्लोजिंग साइड होएगी क्योंकि जब ये हम इसको एडिशन करेंगे एज यू कैन सी देखो यहाँ पर मैंने वेक्टर ए लगा दिया. ये क्या हो गया वेक्टर बी हो गए. ये क्या हो गया वेक्टर सी हो गए. ये क्या हो गया वेक्टर डी. अब देखो ये सेप बन गया. 1, 2, 3, 4 फोर वेक्टर थे. फोर के फोर वेक्टर मैंने एडजस्ट कर दिए. अब जो ये साइड है इस साइड को हम बोलते हैं क्लोजिंग साइड. दिस क्लोजिंग साइड इज रिप्रेजेंटेड द रिजल्टेंट ऑफ दीज वेक्टर्स. सभी वेक्टर्स का हम रिजल्टेंट किससे डिनोट करेंगे
दिस क्लोजिंग साइड से एंड दिस वन इज ऑल्सो अपोजिट. देखो यहाँ से ये डायरेक्शन हुई, इसकी ये डायरेक्शन हुई, इसकी ये डायरेक्शन हुई और इसकी ये, बट दिस वन इज द अपोजिट एंड दिस विल बी इक्वल टू द रिजल्टेंट आर. यू कैन गिव द नेम हेयर ओ ए पी, ओ पी क्यू आर एस, दिस वन इज द नेम ऑफ दिस ट्रायंगल. नाउ वी गो फॉर द डेफिनेशन. यू कैन सी द डेफिनेशन. इफ ए नंबर ऑफ वैक्टर्स आर रिप्रेजेंटेड इन बोथ इन ए मैग्नीट्यूड बाई द साइड्स ऑफ ओपन पॉलीगन टेकन इन ए सेम ऑर्डर, सेम ऑर्डर है सभी का. देखो ओपन पॉलीगन बन रही है, उसके बाद इन देन रिजल्टेंट इज रिप्रेजेंटेड बोथ इन मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन बाई द क्लोजिंग साइड टेकन इन ए अपोजिट ऑर्डर. दिस साइड इज रिप्रेजेंटेड द रिजल्टेंट वैक्टर. नाउ यू कैन कंसिडर ओ पी इक्वल टू ए वैक्टर ए, देन पी क्यू वैक्टर बी, देन क्यू आर वैक्टर डी, सॉरी क्यू आर रिप्रेजेंटेड वैक्टर सी, देन आर एस इक्वल टू वैक्टर डी. नाउ रिजल्टेंट वैक्टर इक्वल टू, यू कैन एड ऑल टर्म्स और यू कैन ऑल्सो एड द ऑल टर्म्स. यू कैन राइट हेयर वैक्टर ए प्लस वैक्टर बी प्लस वैक्टर सी प्लस वैक्टर डी. तो सभी का सम किसके कॉल हो गया, इस रिजल्टेंट वैक्टर आर के कॉल हो गया एंड दिस वन इज द क्लोजिंग साइड ऑफ दिस पॉलीगन लॉ. दिस इज द स्टेटमेंट ऑफ द पॉलीगन लॉ फैक्टर एडिशन. अब इसके बाद करना क्या है, आपका जो बुक है उस बुक में आप चेक कर लेना ये वेक्टर एडिशंस की कॉम्पोजिशंस गिवन है. मैं अभी दोबारा रिपीट कर रहा हूँ, कॉम्पोजिशंस के हैं आपकी. कॉम्पोजिशन ऑफ वेक्टर हम तीन तरीके से कर सकते हैं, थ्री लॉ हैं, ट्रायंगल लॉ है, दूसरा कौन सा पैरेललोग्राम है, तीसरा क्या पॉलीगन लॉ है. तीनों की मैंने डेफिनेशन क्लियर करा दिए. इसके बाद आपकी बुक अगर आप चेक करोगे तो इस देयर आर द सम एनालिटिक मेथड हाउ वी कैन ड्राइव द रिजल्टेंट ऑफ ट्रायंगल लॉ, पॉलीगन लॉ, पैरेललोग्राम. वो आपकी चॉइस आप कर सकते हो, बट उसमें से मैं एक लॉ आपको कराऊंगा, एनालिटिक मेथड ऑफ द वेक्टर एडिशन फॉर द ट्रायंगल लॉ. बाकी पॉलीगन लॉ और पैरेललोग्राम आपने खुद ट्राई करने हैं, बट इसका डेरिवेशन जो है वो एग्जाम में नहीं आता. एग्जामिनर डिड नॉट आस्क अबाउट द डेरिवेशन फॉर द पॉलीगन लॉ, वेक्टर एडिशंस फॉर ट्रायंगल लॉ एंड द पैरेललोग्राम. डेरिवेशन नहीं पूछेगा, बट आल्सो डिस्कस अबाउट, वी आल्सो डिस्कस अबाउट द न्यूमेरिकल प्रॉब्लम ऑन द बेसिस ऑफ दिस वन. देयरफॉर यू कैन ट्राई दिस वन. आपने इसको ड्राइव करने की कोशिश करनी है. एक मेथड मैं आपको करा देता हूँ एनालिटिक मेथड्स में. अब एनालिटिक फर्स्टली नाउ वी आर डिस्कस अबाउट द एनालिटिक मेथड ऑफ वेक्टर एडिशन फ्रॉम द ट्रायंगल लॉ. ये हमने करना है, एनालिटिक मेथड ऑफ द वैक्टर एडिशंस यूजिंग द ट्रायंगल लॉ ऑफ वैक्टर एडिशन. ट्रायंगल लॉ ऑफ वैक्टर एडिशंस में हमने क्या कंसिडर करना है, देखो हमने दो वैक्टर कंसिडर किए हैं, एक वैक्टर ए है, दिस वन इज द वैक्टर बी. ये वैक्टर ए है, ये क्या है वैक्टर बी है. दोनों को ऐड किया, ऐड करने के बाद ये रिजल्टेंट बन गया. ये हमने अभी डेफिनेशन पढ़ी थी. इफ द वैक्टर एडिशन ऑफ टू वैक्टर ए एंड वैक्टर बी बोथ आर इन मैग्नीट्यूड एज वेल एज द डायरेक्शन ऑफ द वैक्टर ए एंड वैक्टर बी, देन वी एड द थर्ड साइड ऑफ द ट्रायंगल इज रिप्रेजेंटेड द रिजल्टेंट ऑफ द वैक्टर ए एंड बी. दोनों को रिप्रेजेंट कर रहे हैं. उसके बाद हमने इसमें क्या किया, एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर लिया यहाँ पर क्यू एन और इसको इसके साथ ड्रॉ कर दिया और यहाँ पर ये जो एंगल है दिस एंगल इक्वल टू ए थीटा, ये एंगल थीटा बन गया. तो ये ट्रायंगल बन गया यहाँ पर क्यू पी एन. इतनी बात आई थिंक सब जी को समझ में आ गई होगी. एंड हाउ वी कैन ड्राइव, अब हमने इसको ड्राइव करना है. डेरिवेशंस के लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, एज यू कैन सी दिस डायग्राम द क्यू पी एन, दिस एंगल एंगल क्यू पी एन इक्वल टू थीटा. एंगल क्यू पी एन इक्वल टू थीटा, थीटा के इक्वल है. उसके बाद एज यू कैन सी दिस डायग्राम ओ पी इक्वल टू वैक्टर ए है, पी क्यू इक्वल टू वैक्टर बी है एंड
क्यू टू आर, क्यू टू आर सॉरी ओ टू क्यू इक्वल टू आर, ओ से लेके क्यू की वैल्यू कितनी है आर है, जो आर किसके इक्वल है ए प्लस बी के इक्वल है। नाउ यू कैन कंसीडर दिस ट्रेंगल, दिस ट्रेंगल इज नेम क्यू पी एन, क्यू पी एन। इफ वी कंसीडर दिस ट्रेंगल क्यू पी एन देन वी कैन राइट हेयर क्यू एन अपॉन पी क्यू, पी क्यू इक्वल टू साइन थीटा। ट्रिग्नोमेट्री आती होगी तुम्हें, ये जो क्यू एन है क्यू से लेके एन तक और पी से लेके क्यू तक, ये किसकी इक्वल होएगा साइन थीटा की इक्वल होएगा। और यहाँ से हम क्यू एन की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं, देन वी कैन राइट हेयर क्यू एन इक्वल टू पी क्यू साइन थीटा, क्रॉस मल्टीप्लाई कर लिया तो पी क्यू एन देखो कहाँ पर है क्यू एन, ये है ना क्यू एन। उसके बाद पी क्यू, पी क्यू की वैल्यू देखो कितनी है, पी से लेके क्यू तक की वैल्यू कितनी है बी है, तो हम यहाँ पर लिख लेंगे क्यू एन इक्वल टू बी साइन थीटा, ये यहाँ से यहाँ तक बी है भाई, तो उसको लिख लिया हमने बी साइन थीटा। इन सेम वे वी कैन ऑल्सो फाइंड द वैल्यू ऑफ पी एन, हाउ कैन पी एन अपॉन पी क्यू फ्रॉम दिस ट्रेंगल, पी एन अपॉन क्यू, पी एन अपॉन पी क्यू इक्वल टू वी कैन राइट हेयर ट्रिग्नोमेट्रिक टर्म कोस थीटा, और यू कैन कैलकुलेट दिस वन पी एन इक्वल टू पी क्यू कोस थीटा, दिस विल बी इक्वल टू पी एन इक्वल टू बी कोस थीटा। ये दो वैल्यू आ गई हमारे पास। उसके बाद अब हमने पाइथागोरस थ्योरम का यूज करना है, पाइथागोरस थ्योरम हमने यूज करनी है ओ एन क्यू, ओ एन क्यू ये कोई ट्रायंगल बनी है, इसमें पाइथागोरस थ्योरम लग सकती है, ये आपको आपने पढ़ा होगा पाइथागोरस, यहाँ पर लिख लेना यूजिंग द पाइथागोरस थ्योरम वी नो दैट ओ क्यू का स्क्वेयर, ओ क्यू का स्क्वेयर इक्वल टू ओ एन का स्क्वेयर, ओ एन का स्क्वेयर प्लस क्यू एन का स्क्वेयर, ये क्या जाएगा यूजिंग द पाइथागोरस थ्योरम ओ क्यू का स्क्वेयर, ओ से लेके क्यू का स्क्वेयर इक्वल टू ओ एन स्क्वेयर प्लस के क्यू एन स्क्वेयर। इसके बाद हम इस टर्म को ओ से लेके एन तक, इसको मैं से लिखता हूँ ओ पी प्लस पी एन का स्क्वेयर, ओ एन इक्वल टू ओ से लेके पी तक और पी से लेके एन तक, इन दोनों को ऐड कर दो प्लस क्यू एन का स्क्वेयर, सेम टर्म है। आफ्टर दैट यू कैन पुट द वैल्यू ऑफ ओ क्यू सॉरी ओ से लेके पी तक, ओ से लेके पी तक देखो आपके पास क्या, ओ से लेके पी तक आपके पास वेक्टर ए है, पुट कर दिया वेक्टर ए प्लस पी एन, पी एन हमने कैलकुलेट किया था, ये देखो पी एन की वैल्यू कितनी आएगी बी कोस थीटा प्लस क्यू एन बी साइन थीटा का स्क्वेयर। तो वी कैन कैलकुलेट दिस वन, इसको हम कैलकुलेट कर सकते हैं, यहाँ पर स्क्वेयर आएगा तो ये फार्मूला आप अप्लाई कर सकते हो, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर कोस स्क्वेयर थीटा प्लस टू ए बी कोस थीटा प्लस बी साइन स्क्वेयर थीटा बी स्क्वेयर। तो इस टर्म को मैं ऐसे लिखता हूँ ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा प्लस टू ए बी कोस थीटा, ए स्क्वेयर प्लस बी स्क्वेयर। अब ये ट्रिग्नोमेट्री टर्म होती है आपको पता होगा साइन स्क्वेयर थीटा प्लस कोस स्क्वेयर थीटा किसके इक्वल होता है वन के इक्वल, तो वी कैन राइट हेयर ए स्क्वेयर प्लस के बी स्क्वेयर प्लस टू ए बी कोस थीटा। ओ से लेके क्यू, ओ से लेके क्यू किसके इक्वल है आर के इक्वल है, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आर स्क्वेयर। तो
इस टर्म को मैं आर की वैल्यू मैंने यहाँ से कैलकुलेट कर ली, ये आर स्क्वायर की वैल्यू है। इफ़ वी वांट टू गो फॉर आर, आर इक्वल टू कितना आ जाएगा, ए स्क्वायर, ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस टू ए बी कोस थीटा। ये हम इसका एनालिटिक मेथड से रिजल्टेंट कैलकुलेट कर सकते हैं। ये मैंने इसलिए कराया क्योंकि ये न्यूमेरिकल में यूज होएगा, इसका डेरिवेशन पेपर में नहीं आएगा, मैंने बता दिया। बट आपने पैरेललोग्राम और पॉलीगन लॉ के लिए ये ट्राई करना है एनालिटिक मेथड्स। ये तो हमने कैलकुलेट किया सिर्फ मैग्नीट्यूड, दिस वन इज गो फॉर द मैग्नीट्यूड। नाउ वी आर गोइंग फॉर द डायरेक्शंस, हाउ वी कैन फाइंड द डायरेक्शन ऑफ द रिजल्टेंट। तो लेट हाउ वी कैन फाइंड द डायरेक्शंस, दिस आर इज जस्ट फॉर द मैग्नीट्यूड ऑफ द रिजल्टेंट। नाउ वी आर गोइंग फॉर द डायरेक्शन, वी कैन राइट हेयर डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट वेक्टर आर। रिजल्टेंट वेक्टर आर के लिए आपने डायरेक्शन फाइंड करनी है। अब एज यू कैन सी दिस डायग्राम, एज यू कैन सी दिस डायग्राम, द रिजल्टेंट वेक्टर आर और मेक्स एन एंगल बीटा विद ए डायरेक्शन ऑफ वेक्टर ए। देन फ्रॉम दिस राइट एंगल ओ एन, ओ एन क्यू, वी गेट फ्रॉम दिस ट्रेंगल, वी कैन राइट फ्रॉम दिस ट्रेंगल ओ एन क्यू, ओ एन क्यू, दिस विल बी इक्वल टू टेन बीटा इक्वल टू क्यू एन बेस अपॉन परपेंडिकुलर ओ एन, क्यू एन सॉरी परपेंडिकुलर अपॉन बेस इक्वल टू टेन थीटा, क्यू एन अपॉन ओ एन। वी कैन राइट हेयर क्यू एन अपॉन ओ एन, ओ एन वी कैन राइट हेयर इन सेम टर्म ओ पी प्लस के पी एन, ओ से लेके पी, पी से लेके एन। नाउ यू कैन पुट द वैल्यू ऑफ क्यू एन, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ क्यू एन, क्यू एन इक्वल टू बी साइन थीटा, बी साइन थीटा प्लस व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ओ से लेके पी तक, ओ से लेके पी तक वैल्यू कितनी ही है, पुट द वैल्यू ऑफ ए प्लस पी एन की इसके लिए बी साइन थीटा। देन वी कैन राइट हेयर टेन बीटा इक्वल टू बी साइन थीटा प्लस ए प्लस बी साइन थीटा। फ्रॉम दिस फार्मूला वी कैन फाइंड द डायरेक्शन। ये जब हम न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे तो वहाँ पर डायरेक्शन पूछी जाएगी, फॉर दैट वी कैन यूज दिस फार्मूला, फॉर द मैग्नीट्यूड वी कैन यूज दिस फार्मूला। अब पैरेललोग्राम और पॉलीगन लॉ का एनालिटिक मेथड्स आपकी बुक में गिवन है, वो आपने ट्राई करना है, बिल्कुल ईजी है, ऐसे ही कर सकते हैं उसके बाद। और उसके बाद हम न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे। जितना मैंने आपको जो मैं करा रहा हूँ, दिस वन इज द अकॉर्डिंग टू योर सीबीएसई सिलेबस के अकॉर्डिंग मैं करा रहा हूँ, सीबीएसई सिलेबस के अकॉर्डिंग जो जो आर्टिकल आपके सिलेबस में हैं वो मैं कराऊंगा, क्योंकि वी आर यूजिंग द रेफरेंस बुक्स। इसमें बहुत सारे आर्टिकल्स गिवन हैं, एक्स्ट्रा भी हैं, बट कुछ ऐसे हैं जो आपके लिए नॉलेजेबल हैं, वो भी करने जरूरी हैं। तो आपका होमवर्क आज का ये है, पॉलीगन लॉ और एनालिटिक मेथड का। बाकी जो मैं करा रहा हूँ आपको समझ में आ गया होगा, ये आप बुक से लिख सकते हो, अदरवाइज आई विल सेंड ए पीडीएफ, बट फर्स्टली यू सेंड द होमवर्क, जो आपको होमवर्क दिया वो सेंड करना है। जैसे सम स्टूडेंट्स आस्किंग द प्रॉब्लम एंड मैनी स्टूडेंट्स डज नॉट आस्क द प्रॉब्लम्स, तो सभी जो जिस जिसको जो प्रॉब्लम है तो यू कैन डिस्कस विद मी, तो आप डिस्कस कर सकते हो जो भी आपको न्यूमेरिकल से आर्टिकल्स रिलेटेड हैं। और कुछ स्टूडेंट्स न्यू हैं जो स्टार्टिंग का उन्होंने फर्स्ट चैप्टर कुछ नहीं किया, फर्स्ट चैप्टर को कुछ पार्ट किया है, तो फॉर दैट आई गिव सम सजेशन फॉर द न्यू स्टूडेंट्स, यू कैन आल्सो स्टार्ट फ्रॉम दिस सेकंड चैप्टर। अभी सेकंड चैप्टर का सेकंड लेक्चर ही है, सेकंड यूनिट का जो मौसम इन प्लेन है, तो यहाँ से स्टार्ट कर लो। पिछला जो है वो सब वीडियो मैंने यूट्यूब पर डाल दिया, आप वहाँ पर देख लो, उनको कुछ समझ में नहीं आता तो यू कैन डिस्कस विद मी। आपको
अब होमवर्क जो है वो मैंने बता दिया, ये सेंड करना है। बाकी कोई प्रॉब्लम है तो यू कैन डायरेक्टली मैनी क्वेश्चंस मैनी सॉरी मैनी स्टूडेंट्स आर डिस्कस विद मी व्हाट्सएप पे, बहुत सारे स्टूडेंट्स डिस्कस करते हैं, न्यूमेरिकल की प्रॉब्लम भेजते हैं, मैं साथ के साथ उन प्रॉब्लम्स को ट्यूटोरियल पर डाल देता हूँ, ट्यूटोरियल्स के नाम से मैं डालता हूँ, क्योंकि ताकि किसी एक स्टूडेंट्स ने प्रॉब्लम पूछी और सभी उसका सोल्यूशन उठा सके। और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जो है वेक्टर बेस पे, देखो जो फर्स्ट चैप्टर हमने डिस्कस किया, फर्स्ट यूनिट फिजिकल वर्ड्स एंड मेजरमेंट, उस यूनिट्स में से जो पहला पार्ट ऑफ बेसिक है वहाँ से एक क्वेश्चन आ सकता है, बस जो उसका सेकंड पार्ट है यूनिट्स वाला वहाँ से भी एक आधा क्वेश्चन आ सकता है, जो थर्ड पार्ट है डायमेंशंस वहाँ से न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आएंगी, बट फॉर दैट यू नो व्हाट इज द डायमेंशन फार्मूला ऑफ ऑल फिजिकल क्वांटिटी, वो सभी को याद होना चाहिए कौन कौन से फार्मूले हैं डायमेंशंस के क्या हैं, तो वो हम आपको याद होनी चाहिए, वहाँ से वही क्वेश्चन आ सकता है। उसके बाद जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है चैप्टर नंबर 2 की वेक्टर्स की, यहाँ से न्यूमेरिकल प्रॉब्लम जरूर आएंगी। यहाँ अब हमने वेक्टर एडिशंस कंप्लीट हो गया, तीनों लॉ हमने डिस्कस कर लिए हैं, और नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे सम न्यूमेरिकल प्रॉब्लम आल्सो। उसके बाद इसमें से जो इम्पोर्टेंट है हम डिस्कस करेंगे प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, या एक और आर्टिकल रहता है रिजुलेशंस ऑफ वेक्टर्स, हम वेक्टर्स को कैसे डिवाइड करते हैं, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत यूज आएगा आपके, वो हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। आई होप सभी को क्लियर है, ये क्लियर होगा, किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो डायरेक्टली डिस्कस नहीं, बट सभी होमवर्क सेंड करो ताकि आपको प्रॉब्लम ना हो। थैंक यू सो मच, वीडियो देखो और प्रॉब्लम हो तो डिस्कस करो, थैंक यू।